जन सरोकार मंच टोंक का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जो आज उन्होंने मुझ नाचीज को अपना कलाम पेश करने के लिए यहाँ पर मौका दिया। उसके लिए मैं जन सरोकार मंच का और ख़ास तौर से देवेंद्र जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। गज़ल पेश है, हर एक पल हमें हर गाम गाम लेना है, हर एक पल हमें हर गाम गाम लेना है, खुदा का नाम हमें शुभ हो शाम लेना है, हर एक पल हमें हर गाम गाम लेना है, हर एक पल हमें हर गाम गाम लेना है, खुदा का नाम हमें शुभ हो शाम लेना है। और ये अजान भी हो रही है जहाँ पे मैं काव्य पाठ कर रहा हूँ, पास में ही मस्जिद है, अजान की आवाज़ भी मेरे कानों में गूंज रही है। अभी हमने याद किया कि हर एक पल हमें हर गाम गाम लेना है, खुदा का नाम हमें शुभ हो शाम लेना है। शेर पेश करता हूँ कि मदद किसी की क्यों करने में हम रहें पीछे, मदद किसी की क्यों करने में हम रहें पीछे, जो गिर रहा है उसे हमको थाम लेना है, जो गिर रहा है हमें उसको थाम लेना है, खुदा का नाम हमें शुभ हो शाम लेना है। और शेर पेश करता हूँ कि बगैर परखे भरोसा किसी पे मत करना, बगैर परखे भरोसा किसी पे मत करना, हमें तो अकलो खिरद से ही काम लेना है, बगैर परखे भरोसा किसी पे मत करना, हमें तो अकलो खिरद से ही काम लेना है। और ये शेर है कि है कौन बद जुबां जो कर सके हिमाकत ये, है कौन बद जुबां जो कर सके हिमाकत ये, खुदा के सामने काफिर का नाम लेना है, है कौन बद जुबां जो कर सके हिमाकत ये, खुदा के सामने काफिर का नाम लेना है। और ये शेर आप सबको पसंद आएगा, कहता हूँ कि नशा चढ़ाना है मौला तेरी इबादत का, ये टोंक की धरती अदब के एतबार से एक अलग मुकाम रखती है। और आज टोंक की संस्था द्वारा आज इस कार्यक्रम में काव्य पाठ करके मैं अपने आप को बहुत ही गौरवान्वित महसूस करता हूँ, फख्र महसूस करता हूँ। मैं तमाम अराकीन का, जन सरोकार मंच के तमाम अराकीन का बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझ नाचीज को आज इस बेहतरीन कार्यक्रम में आमंत्रित किया। तो मैं कहता हूँ कि नशा चढ़ाना है मौला तेरी इबादत का, आप सबकी खास तवज्जो चाहता हूँ, नशा चढ़ाना है मौला तेरी इबादत का, इसीलिए तो इबादत का जाम लेना है, नशा चढ़ाना है मौला तेरी इबादत का, इसीलिए तो इबादत का जाम लेना है। और शेर पेश कर रहा हूँ, गले खुदा के सभी बंदों को लगाएं हम, गले खुदा के सभी बंदों को लगाएं हम, खुलूस व प्यार से ही हमको काम लेना है, गले खुदा के सभी बंदों को लगाएं हम, गले खुदा के सभी बंदों को लगाएं हम, खुलूस व वफा से ही हमको काम लेना है। और सफ़र कठिन है रुकेंगे नहीं मगर यारो, सफ़र कठिन है रुकेंगे नहीं मगर यारो, हमें ठिकाने पे ही तो विराम लेना है। यह हिंदी का शब्द मैंने काफिया में इस्तेमाल किया है, आप देखिए कि सफ़र कठिन है रुकेंगे नहीं मगर यारो, सफ़र कठिन है रुकेंगे नहीं मगर यारो, हमें ठिकाने पे ही तो विराम लेना है। और खुदा का शुक्र है रोज़ी हलाल है मेरी, खुदा का शुक्र है रोज़ी हलाल है मेरी, मुझे किसी से क्यों रिज़्क़े हराम लेना है, खुदा का शुक्र है रोज़ी हलाल है मेरी, खुदा का शुक्र है, खुदा का शुक्र है रोज़ी हलाल है मेरी, मुझे किसी से क्यों रिज़्क़े हराम लेना है, मुझे किसी से क्यों रिज़्क़े हराम लेना है।
और हवाले कर दिया मौला के हमने दुश्मन को, हवाले कर दिया मौला के हमने दुश्मन को, हमें अदू से नहीं इंतकाम लेना है, हमें अदू से नहीं इंतकाम लेना है। और मिले भलाई के बदले बुराई जब कासिम, मिले भलाई के बदले बुराई जब कासिम, भलाई से हमें फिर भी तो काम लेना है, भलाई से हमें फिर भी तो काम लेना है। कहता हूँ एक गज़ल है, इसमें जो रदीफ़ में मैंने प्रयोग किया है कि बहुत लंबी रदीफ है, इस गज़ल का जो 90-95% जो हर जो मिसरा है वो रदीफ़ में जा इसका है, तो आप देखिए ये भी एक गज़ल में एक प्रयोग किया है, आपको पसंद आएगा। कहता हूँ सताकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, सताकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, दबाकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, सताकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, दबाकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, और तरक्की के लिए कैसे कोई अपनों का खून कर दे, तरक्की के लिए कैसे कोई अपनों का खून कर दे, मिटाकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, मिटाकर तरक्की के लिए कैसे कोई अपनों का खून कर दे, मिटाकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो। और ये शेर पेश कर रहा हूँ, कहता हूँ कि खुशी अपनों से बाजी हारने ही पर तो मिलती है, खुशी अपनों से बाजी हारने ही पर तो मिलती है, हराकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, खुशी अपनों से बाजी हारने ही पर तो मिलती है, खुशी अपनों से बाजी हारने ही पर तो मिलती है, हराकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, हराकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो। और शेर कहता हूँ कि कोई समझा दे आकर ये यहाँ हिंदू मुसलमान को, कोई समझा दे आकर ये यहाँ हिंदू मुसलमान को, डराकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, कोई समझा दे आकर ये यहाँ हिंदू मुसलमान को, डराकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, डराकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो। शेर पेश कर रहा हूँ कि सगे भाई को अपनी मौत के आगोश में यारो, सगे भाई को अपनी मौत की आगोश में यारो, सुलाकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, सगे भाई को अपनी मौत की आगोश में यारो, सुलाकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, सुलाकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो। और अगला शेर पेश कर रहा हूँ आप सबकी खिदमत में, जो गम तुमको हो तुम, ये मक्ते का शेर है कि जो गम तुमको हो तुम सह लेना बस चुपचाप ही कासिम, जो गम तुमको हो तुम सह लेना बस चुपचाप ही कासिम, बताकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो, बताकर अपने भाई को कोई खुश हो तो कैसे हो। और अगली गज़ल पेश करूँगा आज के हालात पे, एक गज़ल छोटी गज़ल है, 4-5 शेर है, आपके सामने पेश कर रहा हूँ, जो कोरोना का दौर आया है इस पे देखिए आप। देखो ये कैसी सदी आई है, देखो ये कैसी सदी आई है, हर तरफ एक वबा छाई है, देखो ये कैसी सदी आई है, हर तरफ एक वबा छाई है, कैद घर में हुआ है हर इंसान, कैद घर में हुआ है हर इंसान, ये तरक्की की सज़ा पाई है, कैद घर में हुआ है हर इंसान। आज लॉकडाउन के पीरियड में हर आदमी को अपने घर में कैद होना पड़ा, कि कैद घर में हुआ है हर इंसान, ये तरक्की की सज़ा पाई है, ये तरक्की की सज़ा पाई है। और अगला शेर पेश कर रहा हूँ कि ऐसी उम्मीद नहीं थी इससे, जब ये 21वीं सदी आ रही थी इससे बहुत उम्मीदें थी कि इस 21वीं सदी एक विकास की सदी है, इसमें ये कर लेंगे वो कर लेंगे, और आखिर एक बीमारी के आगे सब बेबस हो गए। तो मैं कहता हूँ कि ऐसी उम्मीद नहीं थी इससे, साथ में अपने ये क्या लाई है, ऐसी उम्मीद नहीं थी इससे, साथ में अपने ये क्या लाई है,
अलमिया देख रहे हैं सब ये, अलमिया देख रहे हैं सब ये, भाई को मार रहा भाई है। अलमिया देख रहे सब हैं सब ये, भाई को मार रहा भाई है। और हश्र का वक्त करीब है आया, हश्र का वक्त करीब है आया, सारी दुनिया ही तो घबराई है। हश्र का वक्त करीब है आया, सारी दुनिया ही तो घबराई है। और फिर मैं कहता हूँ कि जो खुदा चाहेगा, जो खुदा चाहे करेंगे अब वो, जो खुदा चाहे करेंगे अब वो, आज हमने ये कसम खाई है। जो खुदा चाहे करेंगे अब वो, आज हमने ये कसम खाई है। और आज ये दौर आया, इसके गुनहगार हम खुद हैं, इसलिए कहता हूँ कि आग हमने ही लगाई कासिम, आग हमने ही लगाई कासिम, और हमने इसे भड़काई है। आग हमने ही लगाई कासिम, और हमने इसे भड़काई है, और हमने इसे भड़काई है, जाने ये कैसी सदी आई है। हर तरफ एक वबा छाई है, हर तरफ एक वबा छाई है। इन गज़लें और आपकी खिदमत में पेश कर दूँगा। कहता हूँ कि मैं खुश नसीब हूँ वो मुझको प्यार करता है, मैं खुश नसीब हूँ वो मुझको प्यार करता है, हबीब मेरा दिलो जान निसार करता है। मैं खुश नसीब हूँ वो मुझको प्यार करता है, हबीब मेरा दिलो जान निसार करता है। मिला जो उससे तो एहसास ये हुआ मुझको, मिला जो उससे तो एहसास ये हुआ मुझको, कि जैसे हर घड़ी वो इंतज़ार करता है। मिला जो उससे तो एहसास ये हुआ मुझको, कि जैसे हर घड़ी वो इंतज़ार करता है, कि जैसे हर घड़ी वो इंतज़ार करता है। शेर देखिए कि वफा की राह में खाई है ठोकरें यूं भी, कहते हैं कि कहता हूँ कि वफा की राह में खाई है ठोकरें यूं भी, वो दिल के बदले मेरी जहाँ पे वार करता है, वो दिल के बदले मेरी जहाँ पे वार करता है। सुकून है दिल को ना राहत है जान को मेरी, सुकून है दिल को ना राहत है जान को मेरी, फरेफता मुझे उसका खुमार करता है, फरेफता मुझे उसका खुमार करता है। शेर देखिए, मैं खुद को प्यार के रास्ते से दूर करता हूँ, मैं खुद को प्यार के रास्ते से दूर करता हूँ, करीब उतना ही वो मुझको यार करता है, करीब उतना ही वो, मैं खुद को प्यार के रास्ते से दूर करता हूँ, करीब उतना ही वो मुझको यार करता है। और अगला शेर है कि लगाम लाख लगाएं वो आरजुओं पर, लगाम लाख लगाएं वो आरजुओं पर, दीवाना सब्र कहाँ इख्तियार करता है, लगाम लाख लगाएं वो आरजुओं पर, दीवाना सब्र कहाँ इख्तियार करता है। वो आके रख दे कभी जख्म पर मेरे मरहम, वो आके रख दे कभी जख्म पर मेरे मरहम, के दर्द दिल को मेरे बेकरार करता है, के दर्द दिल को मेरे बेकरार करता है। शेर पेश कर रहा हूँ, आपको पसंद आएगा, सानी पे खासतौर से तवज्जो चाहूँगा। कहता हूँ कि हटाऊँ कैसे नज़र चेहरे से भला उसके, हटाऊँ कैसे नज़र चेहरे से भला उसके, वो चांदनी में नहा कर सिंगार करता है। हटाऊँ कैसे नज़र चेहरे से भला उसके, वो चांदनी में नहा कर सिंगार करता है। और मक्ते का शेर देख लीजिए कि अगर मैं उससे किसी दिन न मिल सकूं कासिम, अगर मैं उससे किसी दिन न मिल सकूं कासिम, गिला वो करता है शिकवे हजार करता है, गिला वो करता है शिकवे हजार करता है। मैं खुश नसीब हूँ वो मुझको प्यार करता है, हबीब मेरा दिलो जहाँ निसार करता है। ये गज़ल देखिए, इसमें मिसराए सानी में एक प्रयोग है, आपको पसंद आएगा। ये कहता हूँ, गम भी है और है एक ज़रा सी खुशी, गम भी है और है एक ज़रा सी खुशी, ज़िंदगी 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 ज़िंदगी,
गम भी है और है एक ज़रा सी खुशी, गम भी है और है एक ज़रा सी खुशी, ज़िंदगी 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 ज़िंदगी, और दूर मुझसे ज़माने में अब हो गई, दूर मुझसे ज़माने में अब हो गई, हर खुशी हर खुशी हर खुशी हर खुशी, दूर मुझसे ज़माने में अब हो गई, हर खुशी हर खुशी हर खुशी हर खुशी, और ज़िंदगी खूबसूरत मेरी कर गई, ज़िंदगी खूबसूरत मेरी कर गई, आशिकी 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 आशिकी, ज़िंदगी खूबसूरत मेरी कर गई, आशिकी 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 आशिकी, ज़िंदगी खूबसूरत मेरी कर गई, आशिकी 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 आशिकी, और शेर पेश कर रहा हूँ कि चैन से मुझको जीने नहीं दे रही, चैन से मुझको जीने नहीं दे रही, बेखुदी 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 बेखुदी, चैन से मुझको जीने नहीं दे रही, बेखुदी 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 बेखुदी, और अगला शेर है कि या खुदा देना मत बेटी को बाप के, आपको इसमें एक दर्द बयान कर रहा हूँ वो नज़र आएगा, कि या खुदा देना मत बाप को बेटी के, मुफलिसी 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 मुफलिसी, या खुदा देना मत बाप को बेटी के, मुफलिसी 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 मुफलिसी, और इश्क करना तुझे क्यों नहीं आ सका, इश्क करना तुझे क्यों नहीं आ सका, बावरी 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 बावरी, इश्क करना तुझे क्यों नहीं आ सका, बावरी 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 बावरी, और आखिरी शेर देख लीजिए कि देती है ये हुनर जीने के सब मुझे, देती है ये हुनर जीने के सब मुझे, शायरी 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 शायरी, ये आपको और हमको सबको ज़िंदगी को जीने का एक नज़रिया एक तरीका एक हुनर सिखाती है शायरी, तो मैं कहता हूँ कि देती है ये हुनर जीने के सब मुझे, शायरी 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 शायरी, गम भी है और है एक ज़रा सी खुशी, ज़िंदगी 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 ज़िंदगी। अगली गज़ल का मतलब ऐसा है, कहता हूँ कि अगर मैं अपने वादे का कभी पक्का नहीं रहता, अगर मैं अपने वादे का कभी पक्का नहीं रहता, तो दुनिया की नज़र में दोस्त तो सच्चा नहीं रहता, अगर मैं अपने वादे का कभी पक्का नहीं रहता, तो दुनिया की नज़र में दोस्त तो सच्चा नहीं रहता, मैं जाकर दर्द का अपने करूं चर्चा यहाँ किससे, मैं जाकर दर्द का अपने करूं चर्चा यहाँ किससे, मेरे अंदर कोई इंसान भी मुझसा नहीं रहता, मेरे अंदर कोई इंसान भी मुझसा नहीं रहता, वो कैसा दौर था करते थे सब मेरी शनाखानी, वो कैसा दौर था करते थे सब मेरी शनाखानी, किसी के भी लबों पर अब मेरा चर्चा नहीं रहता, वो कैसा दौर था करते थे सब मेरी शनाखानी, किसी के भी लबों पर अब मेरा चर्चा नहीं रहता, और मुकद्दर आजमाने की यहाँ कोशिश जो करता है, मुकद्दर आजमाने की यहाँ कोशिश जो करता है, नसीब उसका ज़माने में कभी बिगड़ा नहीं रहता, मुकद्दर आजमाने की यहाँ कोशिश जो करता है, नसीब उसका ज़माने में कभी बिगड़ा नहीं रहता। शेर देखिए, आपको शेर पसंद आएगा, कहता हूँ कि समझ जाते अगर तुम ही या फिर मैं ही समझ जाता, समझ जाते अगर तुम ही या फिर मैं ही समझ जाता, हमारे बीच में कोई कभी झगड़ा नहीं रहता, समझ जाते अगर तुम ही या फिर मैं ही समझ जाता, हमारे बीच में कोई कभी झगड़ा नहीं रहता, और कभी लगता है हमको आ गए हैं किस शहर में हम, कभी लगता है हमको आ गए हैं किस शहर में हम, हमारे अब शहर में कोई भी हमसा नहीं रहता, हमारे अब शहर में कोई भी हमसा नहीं रहता, ज़रा सी बात ये हमको समझ में क्यों नहीं आती, बहुत आसान लफ्ज़ों में मैंने अपनी बात कही है,
बहुत आसान अल्फाज में बात कही है, कहता हूँ जरा सी बात ये हमको समझ में क्यों नहीं आती, जरा सी बात ये हमको समझ में क्यों नहीं आती, किसी का दिल दुखाना दोस्त तो अच्छा नहीं रहता, जरा सी बात ये हमको समझ में क्यों नहीं आती, किसी का दिल दुखाना दोस्त तो अच्छा नहीं रहता, और अगर इसमें नहीं होता कोई मतलब भी उसका तो, अगर इसमें नहीं होता कोई मतलब भी उसका तो, जो कहता है हमें अपना कभी अपना नहीं होता, अगर इसमें नहीं होता कोई मतलब भी उसका तो, जो कहता है हमें अपना कभी अपना नहीं होता, जमाने के चलन को सीख जाता मैं अगर कासिम, जमाने के चलन को सीख जाता मैं अगर कासिम, मैं अपने घर में यारो इस तरह तन्हा नहीं रहता, मैं अपने घर में यारो इस तरह तन्हा नहीं रहता, अगर मैं अपने वादे का कभी पक्का नहीं रहता, तो दुनिया की नज़र में दोस्त तो सच्चा नहीं रहता, तो दुनिया की नज़र में दोस्त तो सच्चा नहीं रहता। बहुत बहुत शुक्रिया। और एक गज़ल और आपके सामने पेश करने की जहमत कर रहा हूँ, छोटी गज़ल है, चार पांच शेर है, देखिए। जिंदगी आज मुझे ले के जहाँ आई है, जिंदगी आज मुझे ले के जहाँ आई है, हम सुखन कोई नहीं बस मेरी तन्हाई है, जिंदगी आज मुझे ले के जहाँ आई है, हम सुखन कोई नहीं बस मेरी तन्हाई है, और जिंदगी जितना सताना है सता ले हमको, जिंदगी जितना सताना है सता ले हमको, हमने हर हाल में जीने की कसम खाई है, जिंदगी जितना सताना है सता ले हमको, हमने हर हाल में जीने की कसम खाई है, और मैं जिधर जाऊं बरसते हैं उधर ही पत्थर, मैं जिधर जाऊं बरसते हैं उधर ही पत्थर, दिल लगाने की अजब मैंने सजा पाई है, मैं जिधर जाऊं बरसते हैं उधर ही पत्थर, दिल लगाने की अजब मैंने सजा पाई है, मैं जिधर जाऊं बरसते हैं उधर ही पत्थर, दिल लगाने की अजब मैंने सजा पाई है, और मैं रहे इश्क से हंसते हुए गुजरा कासिम, मैं रहे इश्क से हंसते हुए गुजरा कासिम, गो तबीयत मेरी इस राह में घबराई है, वो तबीयत मेरी इस राह में घबराई है। और आखिरी गज़ल के साथ मैं आप सब की जहमतें तमाम करना चाहूँगा। ये गज़ल, ये ऐसी गज़ल है जिसने पूरे देश भर में मुझे अच्छे कार्यक्रमों में प्रेजेंट करने का, पेश करने का मौका मिला और मुझे खूब सराहा गया। इस गज़ल आप सबकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, देशभक्ति कलाम, उम्मीद है आप सबको भी बहुत बहुत पसंद आएगा। फिर ये इस महफिल देखिए, मेरा ये दिल है लिख देना तू मेरी जान लिख देना, मेरा ये दिल है लिख देना तू मेरी जान लिख देना, मेरा ये दिल है लिख देना तू मेरी जान लिख देना, कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना, कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना, नहीं महदूद तुम करना हमें हिंदू मुसलमान तक, यहाँ पे मिल के रहते हैं सभी इंसान लिख देना, यहाँ पे मिल के रहते हैं सभी इंसान लिख देना, कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना। शेर देखिए, हमारे देश के दुश्मन को जो पैगाम तुम भेजो, हमारे देश के दुश्मन को जो पैगाम तुम भेजो, सीने हिंद के बच्चे भी हैं बलवान लिख देना, ज़मीने हिंद के बच्चे भी हैं बलवान लिख देना,
कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना। तिरंगा है हमें प्यारा मुहाफिज हम तिरंगे के, तिरंगा है हमें प्यारा मुहाफिज हम तिरंगे के, हमारे दिल में है इसका बड़ा सम्मान लिख देना। हमारे दिल में है इसका बड़ा सम्मान लिख देना। कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना। शेर देखिए, वतन की शान में जब भी तराना तुमको लिखना हो, वतन की शान में जब भी तराना तुमको लिखना हो, बहुत प्यारा है अपना मुल्क हिंदुस्तान लिख देना। बहुत प्यारा है अपना मुल्क हिंदुस्तान लिख देना। भगत सिंह हो के बिस्मिल हो के हो अशफाक शाहगाजी, भगत सिंह हो के बिस्मिल हो कि हो अशफाक शाहगाजी, लुटाई है वतन पर सबने अपनी जान लिख देना। लुटाई है वतन पर सबने अपनी जान लिख देना। कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना। ये गांधी जी का भारत है, ये है आजाद की भूमि, ये गांधी जी का भारत है, ये है आजाद की भूमि, यहीं पैदा हुए हैं तुलसी और रसखान लिख देना। यहीं पैदा हुए हैं तुलसी और रसखान लिख देना। कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना। और मकते का शेर, हुआ पैदा दिलों में जोश कासिम ने कहा जिस दम, हुआ पैदा दिलों में जोश कासिम ने कहा जिस दम, मिटाना हक परस्तों को नहीं आसान लिख देना। मिटाना हक परस्तों को नहीं आसान लिख देना। मिटाना हक परस्तों को नहीं आसान लिख देना। कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना। कफन के हर सिरे पर मेरे हिंदुस्तान लिख देना। उम्मीद करता हूँ आप सबको मेरा कलाम, मेरा मुख्तसर कलाम जो मैंने पेश किया, जो गज़लें मैंने सुनाई, उम्मीद करता हूँ आप सबको बहुत अच्छी लगी है, पसंद आई है। और आपने जोड़ा जनाब शब्बीर अहसन रईस साहब और टोंक के जितने भी हजरात यहाँ पे संस्था से जुड़े हुए हैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से, उन सब का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।